हेलो यूट्यूब फैमिली, गुड मॉर्निंग। सुबह की राम राम, जय शिव शंकर। तो दोस्तों आज है 1 नवंबर और 1 नवंबर से ही आज काफ़ी तेज़ घना कोहरा आ गया है आज मेरे गांव की तरफ। आप लोग देखिए पीछे मेरे, आप देख सकते हो बहुत ज़ोर, इतनी ज़ोर है कि जो विजिबिलिटी है वो लगभग 100 मीटर के आसपास है। मतलब 100 मीटर से आगे का आपको दिखाई नहीं देगा। आप लोग खुद देख सकते हो। अभी मैं जब ड्यूटी के लिए निकलूँगा तो देखता हूँ कोहरा कुछ कम होता है या नहीं। और सर्दियाँ तेज़ी से अपना दस्तक दे चुकी हैं, तो आप लोग सेफ़ रहिए और गर्म कपड़े निकाल लीजिए, तैयार हो जाइए गर्म कपड़ों के लिए। दोस्तों मेरे छत पर एक बालाजी का जो झंडा है, मेहंदीपुर वाले बालाजी का झंडा, वहाँ मेरे यहाँ वाइफ गई थी पिछली बार तो वो लाई थी, तो उसने लगाया, लेकिन ये ख़राब हो चुका है। ये आप देखिए, तो ये झंडा जो है नया लाने को है। अब इस बार हम जाएंगे मेहंदीपुर, तो हम लाएंगे इस बार। और देखिए यहाँ पे जो गांव में शंकर जी की पूजा होती है वो कुछ इस तरह से होती है। कुछ लोग अपने घर पे ही शंकर जी को स्थापित कर लेते हैं। और ये तुलसी जी हैं। इधर कुछ पेड़ है ये, जिसमें कि गांव की भाषा में 10 बजिया कहते हैं। ऐसे ये जो ग्रीन कलर का ये आप लोगों को दिख रहा है, तो इसमें पेड़ लगाया है, तुलसी का भी है और 10 बजिया का भी है। और आज हम जाएंगे तो कुछ गमले लाएंगे यहीं पर लगाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी स्पेस है, तो जहाँ यहाँ पर लगा देंगे तो यहाँ पे थोड़ा अच्छा लगेगा। सुबह के 7:10 हो चुके हैं और नाश्ता भी तैयार हो चुका है। तो पहले मैं नाश्ता करूँगा और बच्चों को भी कराऊँगा, और उसके बाद अंशिका के एग्ज़ाम चल रहे हैं, हाफ ईयरली एग्ज़ाम, तो उसे मैं स्कूल छोड़ने भी जाना होगा। और छोटे वाले विनीत, जो मेरा छोटा बेटा है विनीत, उसकी थोड़ी तबीयत ख़राब चल रही है। उसकी खांसी हो गई, पता नहीं उसकी खांसी 1 हफ्ते से जा ही नहीं रही। दवाई दिलवाई है पर कुछ आराम नहीं मिल रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ तो कुछ आयुर्वेदिक सिरप दिलवा दूँ तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। तो दोस्तों चलता हूँ, मैं नाश्ता करूँगा, आप लोगों को दिखाता हूँ। चाय बनाई होगी उसने, और खाने के लिए पता नहीं क्या होगा, अभी दिखाता हूँ। क्या हुआ? देखिए खूब खाइए। देखो इसको खांसी, बहुत तेज़ खांसी हो गई है और परेशान है बेचारा काफ़ी दिनों से। चलो आज दवाई फिर से दिलवा देंगे, ठीक है? क्या हुआ? खांसी? चलो ठीक, अभी इसके विक्स लगा दो, पहले सीना इसके लगा दी। विक्स तो लगा दी, गोली खवा देंगे भैया। अब नहीं है? अच्छा, अरे कोई बात नहीं, चलो हम दवाई दिलवा देंगे फिर से। चाय पी ले, अब काफ़ी मत खाना, ठीक है? और चॉकलेट कतई मत खाना, ठीक है? राम राम बोल, आराम से। दवाई खिलाई थी? दवाई खिलाई ना, दवाई खिलाई, चाय पी ली, मैं खा ली। अरे भैया जब पहुँच दे, उल्टी कर दी उसने। डॉक्टर से जाओ सीरो। तो दोस्तों मैंने तो चाय पी ली है और इधर मैडम चाय पी रही हैं। अब देखिए इन्हें सुबह सुबह ज़्यादा तेज़ भूख लग जाती है, बहुत ज़्यादा तेज़, बिल्कुल नमकीन खा रही हैं, पता नहीं क्या क्या। आप लोग देखिए नमकीन, लोग गांव में लोग चाय में नमकीन डाल के बहुत खाते हैं। आइए बाबू से पूछते हैं कि कैसी तबीयत है इसकी। हाँ विनीत, क्या हुआ? खांसी आ गई? कितनी जोर? अब तो नहीं आ रही? आज हम सिरप लाएंगे बढ़िया वाला, ठीक है? आयुर्वेदिक सिरप लाएंगे तो वही पिलवा देंगे आपको, ठीक है? हाँ, फिर आराम से तुम सही हो जाओगे। और टॉफ़ी मत खाया करो, चॉकलेट टॉफ़ी खाते हो हैं? अब मत जाना, उनके चाचा के खोखा ना, और तेज़ खांसी बढ़ जाएगी। अच्छा, हम जाएंगे और पीली से हम ले आएंगे आपके लिए, ठीक? दोस्तों टाइम हो चुका है अंशिका को स्कूल छोड़ने का, क्योंकि उसके एग्ज़ाम चल रहे हैं हाफ ईयरली, आप लोगों को बताया ही था मैंने। तो मैं उसे अब छोड़ने जा रहा हूँ, तो आप लोग बने रहिए मेरे ब्लॉग में तब तक के लिए। तो दोस्तों अंशिका को मैं स्कूल छोड़ के आ चुका हूँ, और अब जो खाना बनेगा उसके बाद मैं भी तैयार हूँ, मुझे भी पीलीभीत जाना है ड्यूटी के लिए। तो मैं जब गया था यहाँ से तो अपने बेटे विनीत को मोबाइल देखते हुए छोड़ गया था, और वो अभी भी मोबाइल देख रहे हैं, आप लोगों को देखा होगा। और ये जो आदत है बच्चों की, बहुत ही गलत आदत होती है, बच्चे मानते हैं नहीं, और बच्चों को मजबूरी में देना पड़ता है मोबाइल। ये देखिए
बच्चे नहीं मानेंगे, चाहे आपको कुछ भी कर लेना, जब तक आप मोबाइल नहीं देंगे उसे। अगर ऐसी आदत लगती है बच्चों की तो बच्चों के मोबाइल से दूर ही रखें, क्योंकि बच्चों को मोबाइल की आदत जो है बहुत ही गलत होती है। देखोगे मोबाइल? हाँ देखो, अभी भी कह रहा कि हाँ मोबाइल देखेंगे। बहुत गंदी आदत होती है। राम राम बोलो पहले इनको सबको हाथ जोड़ के। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो दोस्तों आप लोग बने रहिए मेरे ब्लॉग में। अभी खाना बनेगा, खाना बनने के बाद फिर मैं रेडी होऊंगा, मुझे भी पीलीभीत जाना है ड्यूटी के लिए। तो दोस्तों खाना बन चुका है, खाना भी खाएंगे थोड़ी देर में। क्या हुआ लल्ला? खांसी हो गई, बहुत तेज तबीयत खराब है इसकी। क्या लाए? दवाई खाओगे? दवाई लाएं? कौन सी दवाई लाएं? पीने वाली। और दूसरी दवाई। कैसी दूसरी दवाई? रीलन वाली गोली। अच्छा तब तो सही हो जाओगे फिर। अच्छा अच्छा, बहुत जोर, इसका शरीर भी गर्म है यार। अब मत खाना गोली, तो टाफी खाते पानी पीते कभी कभी खांसी हो जाती है, और फिर खांसी बनती है, फिर बुखार आ जाता है। शैतान के प्यार करो ऐसे। बाय बोल दो इनको। तो दोस्तों मैं हो चुका हूँ तैयार, सेविंग भी कर ली है मैंने और कपड़े भी पहन लिए। अब मैं थोड़ी देर में पीलीभीत जाऊँगा। पहले मैं थोड़ा सा खाना खा लूँ। तो देखता हूँ खाने में क्या बना है आज। क्या बना है खाने में? दाल बनाई है, बसिंडे की सब्जी बनाई है, बसिंडे की सब्जी और दाल, 2 सब्जियाँ हैं। तो दोस्तों आज मेरे यहाँ 2 सब्जियाँ बनी हैं। और ये देसी घी है, हमारे यहाँ होता नहीं है लेकिन रिश्तेदारी में से आ जाता है कभी कभार। तो देसी घी की रोटियां खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो दोस्तों थाली मेरी लग चुकी है और आप लोग भी खा लीजिए खाना। अपने लिए ना पास रहेगी। तुम्हें पहले खा लियो। तो दोस्तों मैंने खाना भी खा लिया है और तैयार तो मैं पहले से ही हुई। अब खाने के बाद थोड़ा सा मीठा हो जाए तो अलग ही बात होती है। तो मेरे घर पे अभी 2-3 दिन पहले गुजियाँ बनी थी, तो अब मैं थोड़ा सा मीठा यानी कि 2 गुजियाँ खाऊंगा और उसके बाद निकलूँगा फिर अपनी ड्यूटी पीलीभीत के लिए। तो आप लोग भी गुजियाँ खा लीजिए। क्या चीज? सीताफल लोगे? खांसी सर्दी है इसको, लेकिन फिर भी सीताफल खाएगा, ठंडा होता है वो। सीताफल ले आना पापा। देख लो आप लोग, ये सर्दी है इसको, सर्दी है लेकिन फिर भी सीताफल खाने की इच्छा कर रही है इसकी। हम देखो दवाई दिलवा देंगे थोड़ी देर में, ठीक है, बढ़िया वाली। फिर उसे खाना पीना सही हो जाओगी। इसको 3-4 दिनों से बहुत तेज़ खांसी हो चुकी है और दवाई दिलवाई, लेकिन कुछ गांव में कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, जो गांव में दवाई दिलवाई थी। दोस्तों ये मेरा सा छोटा सा एक तालाब है और वो सामने जो पटान किया हुआ जो जगह है, और ये जो इतना हिस्सा आप देख रहे हैं सामने जिसमें लिप्टिस के पेड़ खड़े हुए हैं, ये भी हमारी ही जगह है। पहले खेत हुआ करता था, यहाँ पे बरसीन वगैरह बोते थे हम लोग जानवरों के लिए। तो अब पटान करके वो कुछ रहने के लिए जगह व्यवस्था कर रहे हैं यहाँ पे। और इस तालाब में कुछ, अच्छा ये बताइए ये क्या चीज़ है? आप लोग अगर जानते हैं, जो गांव से बिलोंग करते हैं वो लोग जानते होंगे। ये बेल जो है किस चीज़ की है? ये मैंने एक पिछले ब्लॉग में आप लोगों को दिखाई हुई थी। तो कुछ लोग अगर जानते हैं तो उसे ज़रूर बताएंगे। और वो जो बड़े बड़े पत्ते हैं वो किस चीज़ के हैं, आप लोग बताइए, कमेंट ज़रूर करिए। मेरा नाम पीछे आप लोग देखिए, धीरे धीरे
10-15 मिनट लग जाते हैं मुझे जाते हुए, ये तो आपको पता ही होगा। तो आपको बने रहिए मेरे ब्लॉग में, मिलता हूँ आपको थोड़ी देर में। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ ऑफिस और गाड़ी भी मैंने खड़ी कर दी है। आप लोग को बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ। ये सामने ऑफिस के मेरे एक बड़ा सा ग्राउंड पड़ा हुआ है और ये पेट्रोल पंप है, और इधर ये आपको पता ही है जेपी होटल है, जो पुरानी ब्लॉग में भी मैंने डाला था। टमटम तो चार्ज हो के है, चार्जिंग थोड़ी ना करना है। हम लोग बाइक अंदर लगा देते हैं, इधर मैं बाकी बाइक लगा देता हूँ अपनी, और इधर वो आकाश साइकिल लगा देते हैं अपनी। टमटम भी चार्ज है। माल पड़ने को बहुत है आज है। बिल गिन लिए थे? बिल गिने नहीं थे? आज तो यार बहुत काम है यार। इसको कौन है भैया, क्या कह रहा है? बताओ तो। हाँ भैया, हाँ। अच्छा ठीक ठीक, और कुछ? हाँ हाँ, तो वो जिस पे साइन है वो वाली कॉपी है, कहाँ लगी हुई है इसमें? अच्छा अच्छा, तो ठीक है। हाँ, पुराना वाला ठीक। हमने करे थे परसों, चेक करे थे। हाँ वो अभी हम देख लेंगे। ठीक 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 है, अभी चेक कर रहे हैं। आकाश 6 बड़ी रेड चिली निकाल लियो। निकाल ली? हाँ हाँ ठीक है, तो निकलेंगे। ठीक है, ठीक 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 ठीक। गया दिन से पैसे भी लाने। तो दोस्तों आज माल बहुत है बटने को, आप लोग देखिए ये सब निकला हुआ है। इधर टॉप्स का माल है, ये रेड चिली है, और इधर ये ओएस वगैरह जो सोया होता है वो सब बटने को है। तो आज बहुत काम है, पूरे दिन का लगभग। तो अब हम लोग निकलेंगे मार्केट के लिए माल लेके। तो दोस्तों हम लोगों ने गाड़ी भी लोड कर ली है, आपको दिखाता हूँ। बैग उठा लिया? बैग अंदर से निकाल लो। ये गाड़ी खड़ी हुई है हमारी, माल लोडेड है, और ये माल अब सप्लाई होगा मार्केट में। जो दुकानें हैं हमारी रेगुलर दुकानें हैं, तो उन दुकानों पर ये माल हम लोग पहुँचाएंगे। और आज के ब्लॉग को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। मिलता हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में।